coming on time, before time. 4:30 is our schedule, and love to see all you guys that you respect the BMPA timings. And as usual, we like to start on time. So we respect your time as much as you respect us. So thank you for coming. And today is a very important subject. Yes, so everybody who's sitting at the back can come still in front, because the latecomers can sort of fill in the back seats, and we'll give them a big cheer when they for coming late. So please occupy the forward seats, because none of our managing committee is going to sit down. We want you to sit. There's been an overwhelming response to this GST. I didn't know so many people in the printing industry want to pay taxes. So that's the beauty of today's seminar. With the amount of calls that we got, and we had to refuse some people, the latecomers who wanted to apply, we had to actually refuse them, and we probably thought we'd need an auditorium much larger than this to accommodate for those who want to know how to pay taxes. So it's great to have you for today's seminar. And the future, there's going to be another seminar, How Not to Pay Taxes. And that is sponsored by Kingfisher. And we believe somebody is going to come down from London, and he's going to sponsor us. So we don't know if we're going to get our money also for the show. But hopefully we will have a good show then too. So like you know, taxes, there are two things inevitable in life. Taxes is one of them, and the other is death. That's right. So death is inevitable. Unfortunately, death comes only once, but taxes keep coming even after you die. So we're all going through a number of changes in our country, and we're being promised with this taxes, achhe din aane wale hai. I don't know if it's for us or for the government. And the government said it's going to make life very easy after the new GST rollout. So I don't know if they meant it was going to be easy for them or it's going to be easy for us. So we have experts coming to talk about it, and I think everyone's eager to know more about the GST. So all of you probably have lots of questions on GST, right? Put your hands up who have questions on GST, who have lots of questions on GST. I hope you're writing down your questions down in a piece of paper. And as you get them answered during the show, tick them off that you've been, those that ones have been answered, and those that are not answered, you're welcome to ask them in the question answer session. Following which, you can send your questions to the BMPA, and BMPA will forward them to our expert panel, and we will try and consolidate all these and give you suitable answers to them. I hope that's reasonable and goes exactly as per what you require. So, thank you again, and may I just call upon our dynamic president, Mr. Mehul Desai, on stage to take over the proceedings. So give him a big hand, please. Good afternoon, everybody. Welcome to the BMPA Kotak Mahindra GST seminar. I'll not take much of your time. GST is a subject on which all of you have a lot of questions. Be assured your association is working to ensure that most of your questions are answered. Some of your questions, even the government of India still doesn't have the answer. So unfortunately, we can't help you there. But whatever the government of India knows, we assure you that your association will bring it to you. This is the second session that we are having on GST. We had one about 3-4 weeks back. Maybe some of you have attended that. Some of you might have missed it, but this is the second one. We are also going to be sending out a lot of information on GST starting next week to all of you on your registered email IDs with BMPA. So I would request you to please ensure that you read those emails, because these are going to be very important emails which are going to give you procedural insights into what GST is and how it's going to work. So starting from next week, you will receive a series of emails every second day, every third day, which will help you to understand and get a better handle on GST.
We will also hold more seminars because we are a large association. Not all of you are here. We have an overwhelming response to this, but a lot of our other members may have missed. So we will again have a repeat of this kind of a seminar. And as GST is implemented, we will continue to work closely with you and communicate with you so that the transition from our existing tax structure to GST is as painless as possible where taxes are concerned. So enjoy your session today. Please ask meaningful questions when the speaker opens it up for Q&A. Make your notes. We have a very young speaker in Mr. Pathik Shah who knows whatever is to know about GST as on date. So we've asked him to focus on our industry, on our trade, and what is going to impact us. So we hope that this session will throw some clarity for you here. Thank you very much for being here in such big numbers, and I hand over to Fred again. Thank you. As Fred rightly said, tax and debt, death rather. I would say tax, debt, and legal compliance. Three things, rather two things in business, time-bound payment of taxes and legal compliance, time-bound. As a project in charge of BMPA, we have devised a pool of legal experts and consultants who can help all the members for any kind of queries. I'll just introduce a few of them. Mr. Hitesh Shah is here. Mr. Hitesh Shah is a chartered accountant by profession and he's an expert advisor on tax planning, investments and audits. And he's appointed in BMP as a tax consultant, and members can avail, you know, the services of income tax. Members can send queries to BMPA, will direct that query to Hitesh, and Hitesh will ensure that within 24 or 48 hours at the max, the query is answered. There is another consultant on the panel, that is a consultant of the company law matters, is Mr. Snehal Shah. Is Snehal here right now? He has not come, okay. He's coming. Snehal represents the firm of company secretaries and they provide complete secretarial, legal and compliance solutions to individuals and corporates. And he has more than 15 years of experience and members can avail his services on complete law administration of your company. Mr. Ajit Shah is a well-known personality of the industry. I think everyone knows he has conducted several seminars for our association. He is an expert on imports, exports and FEMA. And he has a rich experience of more than 25 years, and he's also on the panel of BMPA. So you can avail services of these three gentlemen. And now coming to today's speaker, Mr. Pathik Shah. Pathik Shah is a panel consultant to BMPA and is a qualified lawyer and associate chartered accountant. His area of specialty has been service tax and VAT and now GST. Over the last 7 years, he has consulted, advised, and trained consultants in service tax and VAT matters and now in GST implementation process. Pathik has also addressed co-professionals and delivered lectures to various forums of chartered accountants and has been a speaker at certificate course on service tax and now on GST. Very interesting thing, he operates one special forum. It's a running group called Handbook on Service Tax and GST. And it is at googlesgroup.com, where he posts updates over service tax, and he has a registered users of 1,200 plus. So I think everyone can take advantage of his expertise, which is free of cost, I believe, right, Pathik? Yeah, okay. You can go on the googlegroup.com and you can just have, means you can put your queries and Pathik will be answering those queries. And now, he's a consultant to a very large and diverse group of organizations, and I'm happy to include Pathik in BMPA panel. So please join me in welcoming Pathik Shah at BMPA Kotak Mahindra Bank's expert session on GST. Welcome, Pathik. Yes, friends. Good evening. All are interested in knowing about the GST. GST kya hai? GST abhi aaya नहीं है लेकिन लोगों को इतनी इंतजारी है कि वी वांट टू अंडरस्टैंड एक्जैक्टली व्हाट इज द जीएसटी बिकॉज इट विल गोइंग टू इफेक्ट आवर बिजनेस क्योंकि बिजनेस में टैक्सेस इतने बड़े हैं कि अपन टैक्सेस पे कर रहे हैं कि प्रॉफिट कमा रहे हैं पता नहीं होगा गवर्नमेंट अभी 18% 28%
maybe वो लोग partner बनने वाले almost, क्योंकि 25% में तो लोग partnership add करते हैं. Now government will going to be getting 28% revenue from us. Yes? Yes. So I will go first basics about all the GST. कि GST में क्या होने वाला है, कैसे implement होने वाला है, and what are the main impact on our industry. I really thankful to BMPA for organizing such a wonderful event. कि उसमें सब आपके ही जो ट्रेड मेंबर्स हैं उनके बेनिफिट के लिए कि क्या जीएसटी होने वाला है, व्हाट आर द प्रॉब्लम्स विल बी फेस्ड बाय द आवर बीएमपी एसोसिएशन. तो क्या वो प्रॉब्लम्स व्हाट एवर आज देयर दैट वी कैन डिस्कस एंड वी कैन सॉर्ट आउट. तो एवरी मेंबर आर एट द सेम पार्ट कि सब लोगों को एक ही पता होना चाहिए कि भाई ये हमको ये रेट लगाने का है, वी हैव टू डू दिस वे. सो एवरी वन कैन हैव प्रॉपर वन लाइनर आंसर. यस. सो आई विल रन थ्रू एंटायर माई स्लाइड्स. There are so many slides and I will cover, try to cover all the basics and what are the procedure, what you have to do, then after what compliance you have to make, and basically main jo question hai sabko ki abhi ye transition kaise karne ka, how to do transition from the current VAT or excise law se apna stock pada hai, stock ka kya hoga, stock ka kaise credit milega ki nahi. So that will also we will cover. In between, if anyone has any query you related to slides, I am specifically saying related to slides, if you have any query then you can ask. Otherwise we have a specific at the end we have a 1 hour or 45 minutes specially for the question answers. So you can note down your question answer and we will discuss on your specific question answer. We will try to solve all your queries. Today my aim is that you should all have your doubts clear. Jo bhi aapke man mein doubt hai you have to be clear and aap aage jaake jo bhi implement kaise karne ka hai uske liye aapke paas clear answer hona chahiye. Yes. सी आप सबको पता लगा इंडिया में दो टाइप के टैक्सेज है. फर्स्ट इज अ डायरेक्ट टैक्स एंड सेकंड इज अ इनडायरेक्ट टैक्स. जस्ट गोइंग थ्रू बेसिक्स. डायरेक्ट टैक्स मतलब आपको पता है कि जो भी इनकम टैक्स आप पे करते हैं तो वो तो जैसा है वैसा ही रहने वाला है. देयर इज नो चेंजेस इन द इनकम टैक्स. बट नाउ एंटायर लॉ इज चेंज रिलेटेड टू इनडायरेक्ट टैक्सेज. इनडायरेक्ट टैक्सेज में यू ऑल नो दैट कि करंटली देयर आर सो मेनी टैक्सेज. दिस आर द ओनली जस्ट द इल्यूस्ट्रेटिव नंबर्स. बट आपके अलग अलग अगर स्टेट्स में अलग अलग जगह पे फैक्ट्री है दैन यू मस्ट बी नोइंग सब किधर तो एंट्री टैक्स लगता है, किधर परचेज किया तो पहले एलबीटी था अभी ऑक्ट्रॉय लगता है, किधर कस्टम ड्यूटी लगता है अगर आपने इंपोर्ट किया तो कस्टम ड्यूटी लगता है, आपको नॉर्मल वैट तो लगता ही है उसके ऊपर अलग अलग सब टैक्सेस लगते हैं, फिर आप मैन्युफैक्चरिंग है रेड क्रॉस के ऊपर एक्साइज पे करना पड़ता है. सो देयर आर सो मेनी टैक्सेस, सो मेनी कन्फ्यूजन्स कि भाई क्या होने वाला है, कौन सा टैक्स लगने वाला है. कोई लोग का क्या था कि भाई मेरा ये स्पेसिफिक एचएसएन कोड के हिसाब से ये प्रोडक्ट है तो वेदर शुड बी इट विल बी द नील रेट, इट विल बी अ टैक्सेबल प्रोडक्ट. सब लोग का कन्फ्यूजन था कि भाई कौन से टैक्स पे कौन से प्रोडक्ट पे कौन सा टैक्स लगाने का है. तो अभी ये सब प्रॉब्लम्स निकाल के उन्होंने गवर्नमेंट ने ओनली सिंपल एंड वन आंसर की जीएसटी. आपका कोई भी टाइप का टैक्स था अब तक का, जो भी एंट्री टैक्स था, ऑक्ट्रॉय था, सीवीडी था, एसएडी था, आपके बहुत सारे जो सब इनडायरेक्ट टैक्सेस लगते थे. बेसिकली इनडायरेक्ट टैक्स में क्या होता है कि आपको टैक्स कलेक्ट करने का रहता है एंड देन यू हैव टू पे टू द गवर्नमेंट. यू आर द एजेंट ऑफ द गवर्नमेंट. इनडायरेक्ट टैक्सेस आर व्हाट एग्जैक्टली कि यू आर द एजेंट फॉर द गवर्नमेंट, यू आर जस्ट कलेक्टिंग एंड गिविंग टू द गवर्नमेंट बेसिकली. तो ये इससे गवर्नमेंट को आपको ऐसा लगता है डायरेक्ट टैक्स में इनकम टैक्स में भर रहा हूँ, इतना सारा भर रहा हूँ, उसमें आप बहुत सारा करते हैं कि भाई मैं प्रॉफिट कम कर दूँ उसके ऊपर कम करके मैं जितना इनकम टैक्स जितना कम करना है उतना पे करूँ. लेकिन एक्चुअली ज़्यादा बर्डन आपको इनडायरेक्ट टैक्सेस का है. आपने आपका बिजनेस का तो ट्रांजेक्शन कर दिया, उसके ऊपर भी बाद में आप होटल में गए, कुछ आपने कपड़े लिए, सबके ऊपर इनडायरेक्ट टैक्सेस कितना कितना लगता है. तो दैट इनडायरेक्ट टैक्स बर्डन इज वेरी हाई इन एवरी वंस डे टू डे लाइफ में. इनडायरेक्ट टैक्सेस का बर्डन सबसे ज़्यादा है. अभी वो सब बर्डन कम करने के लिए गवर्नमेंट इज नाउ प्रपोजिंग फॉर द जीएसटी. वी विल ऑल्सो सी दैट ऑन योर नॉर्मल लाइफ ऑल्सो दिस जीएसटी में इम्पैक्ट दैट वे कि आपका कॉस्ट किधर ना कुछ आइटम्स पे कम भी हो सकता है. तो दैट इज नॉट ओनली दैट कि अभी करंटली आपका जो भी प्रोडक्ट मिल रहा है उसमें सब में ही प्राइस हाई हो जाए कि 28% लगा रहे, अरे बाप रे 28%, सो इट इज़ वेरी हाई. बट एक्चुअली इनडायरेक्टली देखे तो वो किधर ना किधर कम भी हो रहा है. तो उस इम्पैक्ट से, ओवरऑल इम्पैक्ट से इट मे बी रिड्यूसिंग ऑन योर पर्सनल लाइफ ऑल्सो. सो दिस जीएसटी इज गोइंग टू हैपन वेरी इन अ गुड मैनर के उससे आपका सारे के सारे एक्सपेक्ट जो भी बजट से दैट में इम्पैक्ट. तो आपको सब बजट एनालिसिस और वो सब भी करना पड़ेगा. दैट वी विल सी के एग्जैक्टली वॉट वॉट थिंग्स यू हैव टू डू वंस द जीएसटी विल कम. सो करंटली ऑल द सर्विस टैक्स, एक्साइज, सीवीडी, एसएडी,
CST, all are going to merge, and that will be one only GST. Then VAT, entry tax, octroi, luxury tax, everything will go and merge into the GST. But after that also, still government is not able to subsume all the taxes. See, there are those, for the builder, actually it is more relevant, that property tax. But you are also, again, whenever you go and buy the property, that time you have to pay the property tax, stamp duty, custom duty is still going to remain. So, apne jo bhi material import kiya hai, uske upar jo custom duty lagta tha, wo custom duty abhi bhi rahega, usme koi changes nahi hai. Because government want to reduce your, government wants to do the more make in India concept. Ki make in India rahega, to custom duty agar rahega, to aapka cost rahega, to product jo bhi aap import kar rahe, wo aapka extra hona chahiye, usse price jyada hi hona chahiye, import kar rahe uska, local se. To custom duty will remain there. फिर म्यूनसिपैलिटी टैक्स, टैक्स ऑन अल्कोहल, इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी, आपके बहुत सारे जैसे भी दमन, वापी, सिलवासा, उधर अब महाराष्ट्र में भी इवन यू आर पेइंग द इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी 15% 10% के आसपास रेट होता है. आपका जो बेसिक ड्यूटी है, बेसिक आप जो इलेक्ट्रिसिटी पे करते हो उसके ऊपर भी टैक्स लगता है, इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी लगता है. दैट इज स्टिल गोइंग टू रिमेन. सो योर कॉस्टिंग विल नॉट चेंज फॉर दैट इलेक्ट्रिसिटी, इट इज गोइंग टू सेम. वॉट आर द बेनिफिट्स ऑफ द जीएसटी? सबसे बड़ा बेनिफिट है कि इट विल बी सिंपल टैक्स सिस्टम. कि आपको भी कोई, अब तक आपको जो सब फॉर्म लेने पड़ते थे, सी फॉर्म, एच फॉर्म, आई फॉर्म, फॉर्म आया नहीं, ईयर एंड हो रहा है, फॉर्म आ रहा नहीं है, असेसमेंट का डेटा आ रहा है, असेसमेंट का ऑफिसर बोल रहा है कि आपका मेरे को आपका फॉर्म दीजिए, फॉर्म नहीं मिल रहा है, और आपको अननेसेसरी टैक्स लायबिलिटी आ रही है. उसमें आप बाद में बोलोगे भाई मेरी तो गलती किधर है, उसने मेरे को बोला था कि मेरा नंबर है, वैट नंबर है, तो भी मैं आपको सी फॉर्म दे दूंगा 3 महीने बाद, और लेकिन 3-3 साल तक अपने को सी फॉर्म नहीं मिलते थे. तो वो सब अभी इश्यू सब निकल जाएंगे. सिंपल कर दिया गवर्नमेंट ने कि सब फॉर्म सब निकाल दिया, तो अभी आपको कोई किसी को पूछने की जरूरत नहीं, आप फॉर्म पे माल देने वाले हो कि मैं विदाउट फॉर्म पे माल लूँ. उससे आपका क्या होता था, उस पर कॉस्ट एक्स्ट्रा होता था. अगर आपने सी फॉर्म पे लिया, 2% पे किया, और आपको लगता था मैंने सस्ते में माल लिया और आई कैन पास ऑन टू द नेक्स्ट वेंडर, बट अल्टीमेटली क्या होता था कि फॉर्म नहीं आया तो पूरा रेट ऑफ टैक्स भरना पड़ता था, तो उसमें अपने को ही लॉस होता था. तो इसको सबको निकाल के नाउ गवर्नमेंट इज ऑल्सो थिंकिंग के अननेसेसरी वाई देर शुड बी अ फॉर्म. फॉर्म क्योंकि बहुत पहले तो ऐसा भी था कि फॉर्म भी कुछ मैनिपुलेट करते थे, तो गवर्नमेंट इज ऑल्सो लूजिंग द रेवेन्यू. सो फॉर दैट दे आर नाउ गोइंग टू रिमूव ऑल द सी फॉर्म, एच फॉर्म. देन देर इज अ डबल टैक्सेशन. लाइक आपका एक्साइज था, एक्साइज जो ट्रेडर थे उसके ऊपर तो उनको वैट, उनको एडजस्ट नहीं होता था, तो एक्साइज के ऊपर वापस वैट लगता था. तो इट इज़ हैपनिंग द कैस्केडिंग इफेक्ट. तो टैक्स पे टैक्स, उसको बोलते हैं कैस्केडिंग इफेक्ट. तो वो कैस्केडिंग इफेक्ट पूरा होता था, उसकी वजह से क्या होता था, आपका टैक्स बढ़ता था, आपका बर्डन बढ़ता था अननेसेसरी. तो अभी क्या होगा कि वैट के जैसा ही सेम, कि आपको जो भी आप परचेस कर रहे हैं आइटम उसके ऊपर आपको आगे सेट ऑफ मिलने वाला है. तो जीएसटी में भी वैसा ही है कि आपको जो भी परचेस करेंगे उसका सेट ऑफ आपको आपके बिजनेस में मिलेगा. तो आपको टैक्स पे टैक्स किधर भी लगाना जरूरत नहीं पड़ेगा, एक्सेप्ट द टैक्सेज विच आर स्टिल रिमेन, लाइक द प्रॉपर्टी टैक्स है कि वो जो भी है, तो सब उसके ऊपर टैक्स पर टैक्स आएगा. लेकिन बाकी जितने भी टैक्सेस निकाल दिए और एक ही जीएसटी ला रहे हैं लोग, तो सबके ऊपर आपको एक नॉर्मल जीएसटी पे करने का है. वंस यू पे एंड वॉट एवर यू हैव टू लायबल टू पे अगेंस्ट दैट यू कैन एडजस्ट, सो दैट कुड नॉट बी एनी कैस्केडिंग इफेक्ट. फिर मेन इम्पैक्ट इज द यू आर गोइंग टू हैव अ क्लैरिटी ऑन द गुड्स एंड सर्विसेज. मैंने जॉब वर्क किया है, अभी जॉब वर्क में मैंने मेरा मटेरियल भी यूज़ किया है, मैं जॉब वर्किंग चार्जेस भी डाल रहा हूँ, वेदर इट इज़ अ गुड्स, वेदर इट इज अ सर्विस, व्हाट आई शुड चार्ज, वेदर आई शुड सर्विस टैक्स चार्ज, वेदर आई शुड चार्ज नॉर्मल वैट, व्हाट आई हैव टू चार्ज. सबको कन्फ्यूजन होता था उस चीज़ में, करेक्ट. डब्ल्यू सी टी वर्क कॉन्ट्रैक्ट आया कि नहीं आया, इसमें कौन सा रेट लगाने का. तो यही बेसिक क्लैरिटी आ जाएगा अपने को जीएसटी में कि देयर वोंट बी एनी डबल टैक्स. आपने सॉफ्टवेयर परचेज किया उसके ऊपर आपको वैट भी लगता है, सर्विस टैक्स भी लगता है. होटल में गए, होटल में आपको वैट सर्विस टैक्स लगा के 20-22% तक आपको टोटल टैक्सेस पे करने पड़ते थे, और प्लस उसके बाद भी उसने सही लगाया कि नहीं, अगेन वो लोग क्या करते कि आपको सर्विस चार्ज के नाम पे और कुछ ऐड कर दिया. तो वो सब ऐड करने के बाद उनका प्रॉब्लम ये था कि अपने को टैक्सेस बहुत पे करने पड़ते थे. तो ये सारे के सारे टैक्सेस निकल गए, ओनली वन टैक्स जीएसटी. वॉट इज़ अ प्रेजेंट सिस्टम? इट इज़ अ वेरी सिंपल कि करंटली मैन्युफैक्चरर है, मैन्युफैक्चरर ने उसके प्रोडक्ट पे एक्साइज लगाया, वैट लगाया, रिटेलर को दिया, रिटेलर ने उसके ऊपर वैट लगाया, एक्साइज उसका कॉस्ट हो गया. फिर रिटेलर होलसेलर ने रिटेलर को दिया, रिटेलर ने उसके ऊपर वैट लगाया,
and ultimately consumer will bond the entire VAT and excise, all the taxes he will bond and pay the amount to the government. So GST mein kya hoga? Agar aapko kisi bhi is basic slides pe agar kuch bhi query hai, to you can still ask. Fir wholesaler hai, same, abhi kya hoga? Ki manufacturer hai, wo same GST lagayega. Usne product becha wholesaler ko. Wholesaler ne jo diya, manufacturer ko jo bhi GST diya rahega, pay kiya rahega, he will take the set off and pass on to the product to the retailer. Only he has to pay the net VAT. Whatever value addition he is going to make, means his profit margin basically. So, uske upar usko net GST bharne ka aa raha hai. Then, retailer will again give the finally to the consumer. So, retailer will also take the set off of the whatever the wholesaler has paid. So, only net amount of the GST he has to pay and pass on to the consumer. And consumer is going to bear entire the GST. This is the simple current, this will be the structure in the GST area. Now, this supply, this is a very important aspect what they have defined in the GST. Because ab tak kya tha ki aap samjho manufacture kiya, excise mein agar bahut sare unit aapke register rahege, jiske bhi. To excise mein kya tha basic concept ki aapka product manufacture ho gaya hai, gate pass ban gaya hai, gate ke bahar ja raha hai, you start paying the excise. Once the manufacture ho gaya, matlab aapko excise pay karne ka hai. VAT mein kaisa tha ki aapne product sell kiya hai, तो आपको वैट भरने का है. तो एक में क्या था कि मैन्युफैक्चर किया है, देन यू हैव टू पे. एक में क्या है कि आपको सेल किया है, तो आपको पे करने का है. लेकिन ये पूरा कॉन्सेप्ट भी उन्होंने चेंज करके, दे हैव नाउ कमिंग विद अ न्यू कॉन्सेप्ट ऑफ सप्लाई. दे आर यूजिंग द वर्ड सप्लाई. तो आपका कुछ भी आइटम सप्लाई हो रहा है, एक आदमी से दूसरे आदमी के पास कुछ भी जा रहा है आइटम, कुछ भी प्रोडक्ट आप एक जन से दूसरे किसी को दे रहे, तो उसको सप्लाई गिना जाएगा. और वो सप्लाई के ऊपर जीएसटी लगता है कि नहीं, वो सेकंड क्वेश्चन है. लेकिन इट इज़ कमिंग अंडर द जीएसटी. तो आपको फर्स्ट ध्यान रखना है कि आपका कुछ भी मटेरियल आप दे रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट भी आप दे रहे हैं, तो लेकिन मेन इंपॉर्टेंट कंडीशन क्या है कि आप कुछ आइटम दे रहे हैं उसको. एक आदमी से दूसरे आदमी के पास कुछ आइटम जा रहा है, सो इट विल बी अ सप्लाई. तो जीएसटी पूरा ये सप्लाई वर्ड के ऊपर ही रन होने वाला है. अगर आपका सप्लाई है, तो आपको सोचने का है कि जीएसटी लगेगा कि नहीं. So what are the condition of the supply also? Ki supply should be between the two taxable, supply is by the taxable person. Aap tax, aapne GST number le liya rahega majority of ne. So you are the now taxable person. Supply is in taxable territory. Currently only the Jammu and Kashmir, they are still, they are giving the currently GST number, but they are not able to still cover it up in the GST era. But wo bhi agar aa jayega to pura entire India mein aapka jo bhi, kidhar bhi aapka factory hai, then it will be considered as a, you are the under the GST taxable territory. Then supply is for a consideration. Agar aapka third party ko aap bech rahe, any material aap you are going to sell to the third party, to that will be a sole consider, it will be considered that it is a sole consideration. Consideration means what? Ki aapne kuch bhi amount charge kiya, aapne kuch bhi product aap de rahe, uska kuch bhi aapko benefit mil raha hai, ki indirectly aapko kuch barter mil raha hai. अपने पैकेजिंग आइटम दिया, उसके सामने अपने समझो कुछ उसने दूसरा पेंडिंग का आइटम दे दिया, और एनीथिंग ही इज गोइंग टू गिव, तो वो भी आपका सप्लाई में कवर हो जाता है. एंड मेन है कि आपका वो दैट शुड बी इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ द बिजनेस. कि आपका जो भी आप सप्लाई कर रहे हैं, इट शुड बी इन द कोर्स और फर्दरेंस ऑफ द बिजनेस. आपका बिजनेस के लिए आपने उसको मटेरियल दिया है, आपके बिजनेस के लिए आपने उसको प्रोडक्ट दिया है, आपके बिजनेस के लिए आपने आपका पैकेजिंग आइटम, पैकेजिंग प्रोडक्ट है वो आपने उसको बाइंडिंग करने के लिए दिया है. तो उस केस में आपको ध्यान रखने का है कि इट विल कवर अंडर द जीएसटी. व्हाट रेट विल बी चार्ज ऑन द जीएसटी, दिस इज अ थर्ड क्वेश्चन. बट आपको ये ध्यान रखना है कि अभी मेरा जीएसटी में इसमें कुछ इंपैक्ट हो सकता है. यस, हाँ. तो सैंपल्स इज अगेन, जीएसटी में उन्होंने स्पेशल प्रोविजन दिया है कि आप कुछ भी फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे, आप सप्लाई कर रहे, उनका मेन कंडीशन है कि आपने कुछ सप्लाई किया है. तो आपने अगर सैंपल भी अगर सप्लाई किया है, तो जीएसटी वाले बोल रहे हैं कि आपको उसके ऊपर भी टैक्स चार्ज करना पड़ेगा. आप फ्री ऑफ कॉस्ट अगर सैंपल दे रहे हैं, आप भले कुछ भी चार्ज नहीं कर रहे सैंपल के ऊपर, तो भी आपको उसके ऊपर टैक्स पे करना पड़ेगा. सैंपल का जो भी आपका नॉर्मल मार्केट वैल्यू होता रहेगा, वो वैल्यू आप निकालिए और उसके ऊपर आपको जीएसटी पे करने का है. भले ही आपको सामने वाला
जीएसटी का पेमेंट ना करे, आपको भले ही आपका सैंपल का कुछ पेमेंट ना करे, लेकिन आपको सैंपल के ऊपर भी जीएसटी पे करना पड़ेगा। वैल्यू डिक्लेयर नहीं होता है, वही आपको वैल्यू निकालने का, कि आपका प्रोडक्ट जो है उसका प्रोडक्ट का आप नॉर्मल मार्केट वैल्यू क्या आ सकता है, दैट यू हैव टू डिटरमाइन एंड यू हैव टू पे। नहीं, इसमें क्या होगा कि आपको आपका वैल्यू जो भी है उसमें जरूरत नहीं कि आपका जो इनवॉइस बनेगा उसमें आपने वैल्यू दिखाया है, आपने भले वैल्यू जीरो दिखाया है उधर, देयर इज नो कंडीशन दैट यू हैव टू कंपलसरी शो सम वैल्यू ऑन योर इनवॉइस और उसके बाद ही आप उसके ऊपर टैक्स पे करेंगे, वैसा नहीं है इसमें। इसमें कैसे, आप इवन दो यू आर गिविंग द जीरो रेट ऑफ द इनवॉइस, आप जीरो रेट में आप दे रहे हो उसको, लेकिन आपको वो इनवॉइस क्या डिटेल आपको डालना है जीएसटी के पोर्टल में, और उसके ऊपर आपको ऑटोमेटिक आपको डालना पड़ेगा कि मेरे को इतना वैल्यू का ये मेरा प्रोडक्ट था, उसके ऊपर मेरा जीएसटी लायबिलिटी इतना बनता है, तो दैट वे यू हैव टू शो इन योर पोर्टल। यस, he wants to give an x carton to his customer and I give x carton, if I say that my pricing is say 500 rupees per thousand, on that basis I pay the duty. Yes. On the same in specification if he says 750, so don't you think again inspector Raj will, yes, come in? Yes, yes, so isme yahi major issue bhi isme GST mein what they have used the word transaction value. Ab tak kya tha ki aapne jo bhi value declare kiya VAT mein, that is going to accepted by the officer. एक्साइज में कभी कभी वो लोग उसमें भी सेम कॉन्सेप्ट है कि ट्रांजेक्शन वैल्यू का, लेकिन वैट में कभी भी इश्यू नहीं आया क्योंकि उसमें ट्रांजेक्शन वैल्यू वर्ड यूज नहीं किया उन्होंने। मार्केट वैल्यू मीन्स ट्रांजेक्शन वैल्यू इज नॉट कि आपका नॉर्मल मार्केट कंडीशन में आपका क्या वैल्यू होना चाहिए। इसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम कैसा है कि अभी ऑफिसर ने क्या उनको पावर दिया है कि समझो पतंजलि है वो 125 में कैचअप बेच रहा है। सेम वे सेम एग्जाम्पल आई टेक ऑफ योर इंडस्ट्री कि आपने बोला कि ये प्रोडक्ट ये प्रिंटिंग कार्टून आई एम गोइंग टू सेल टू 125 रुपीज और कोई दूसरा सप्लायर है वो 150 में बेच रहा है, बड़ी कंपनी है ब्रांडेड कंपनी है एंड दे आर गोइंग टू सेल एट 150, तो ऑफिसर इफ हैज अ रिकॉर्ड ऑफ दैट कि भाई ये लोग जो भी है उसने 150 में बेचा है, हाउ यू कैन सेल एट 125, तो इट इज गोइंग टू बी योर ड्यूटी कि आपको उसको सेटिस्फाई करना है कि वाई आई एम चार्जिंग 125, वाई माई शुड नॉट बी चार्ज एट 150। तो उसमें क्या है कि आपको सेटिस्फाई करने का ऑफिसर को कि भाई मेरा प्रोडक्ट जो है मेरा कॉस्टिंग जो है इतना है, मेरा मार्केट कंडीशन इतना है, मैं जो सेटअप लेके बैठा हूँ उसमें मेरा ये इतना ब्रांड का वैल्यू इतना है ये सब है, तो मेरे को 125 से ऊपर को दे नहीं रहा है, मेरे को 150 नहीं मिल सकता, मैं नहीं बेच सकता, तो वो आपको जस्टिफाई करना है। सैंपल में भी आपको जस्टिफाई करना है कि आपका वैल्यू क्या हो सकता है, अगर आप सेटिस्फाई नहीं कर पाते तो ऑफिसर बोलेगा कि नहीं मेरा 150 में बाकी सब बेच रहे हैं, आपका 125 नहीं होना चाहिए, तो 25 रुपीज़ पे वो आपका जीएसटी चार्ज कर सकता है। और उसका बिगेस्ट इम्प्लीकेशन क्या है कि आपके पास वो 25 रुपीज़ के ऊपर जीएसटी भी लेगा और उसका क्रेडिट किसी को पास ऑन भी नहीं होगा, जो आपका सप्लायर है जिसने परचेज किया है उसको उसका क्रेडिट भी नहीं मिलेगा। तो आपको ये बहुत ध्यान रखना है कि आप जो सैंपल का वैल्यूएशन करेंगे वो प्रॉपरली करें, कि उसमें कुछ भी कम ज़्यादा भी हुआ तो अगेन यू विल बी इन ट्रबल, बट अगेन द सैंपल वैल्यू विल बी वेरी लेस एज कम्पेयर टू टोटल बिजनेस साइज। और अगेन ये इसमें कैसा है कि इसमें एक ऑडिट का भी प्रोविजन दिया है, ऑडिटर विल कम, सीए भी आएगा, सीए को ऑडिट करने का है आपके बुक्स, वो देखेगा कि भाई आपने सैंपल का वैल्यू क्या लिया है, दैट टाइम ऑल्सो यू हैव टू जस्टिफाई, तो उसके वजह से जब भी असेसमेंट आएगा तो देयर विल बी वेरी लेस कॉम्प्लिकेशन, बट स्टिल ऑफिसर हैज अ पावर। सर आई जस्ट लाइक टू इंटरप्ट, कैन आई जस्ट रिक्वेस्ट यू, थैंक यू फॉर योर क्वेश्चंस, बट कैन आई रिक्वेस्ट यू टू कीप द क्वेश्चन राइटिंग एंड पुट इट ड्यूरिंग क्वेश्चन आवर सो दैट वी डोंट स्टॉप द फ्लो ऑफ द थिंग, वी वांट टू गेट इट ओवर विद क्विकली एंड देन प्लीज आस्क योर क्वेश्चंस। वेरी गुड क्वेश्चन, थैंक यू वेरी मच। So in this supply word, even the sale, transfer, barter, exchange is also included. किसी ने बोला कि मैं भाई मैं आपका जॉब वर्क करके देता हूँ, आपका प्रोडक्ट जो भी है उसके बदले मैं आपको इतना कार्टून दे दूंगा, इवन दैट टाइप ऑफ द ट्रांजेक्शन वेर यू आर गोइंग टू बार्टर द वन थिंग, वन टेकिंग द वन थिंग एंड गिविंग द अनदर थिंग, तो उसके ऊपर भी आपको वैल्यू करना पड़ेगा और उसके ऊपर भी आपको टैक्स भरना पड़ेगा। नाउ वी विल अंडरस्टैंड what type of taxes you have to charge. All you know that the state level पे अभी जो भी है currently आप VAT pay करते थे और excise जो था वो central government का था, service tax था वो again central government का था, so that way what was happening कि government, all governments are running, state government हो या central government, all are running based on the taxes, कि state government को जो भी VAT मिला उसके basis पे वो लोग they are running
and center is running based on the central excise, income tax or jo bhi unko milta hai wo hisab se run karte. So again in the GST era what was happening ke bhai agar GST pe pura one nation one tax kar diya to sara ka sara tax kisko jayega, center ko jayega ya state ko jayega, kyunki dono ka khud ka run karne ka hai. All have individual their powers. So uske liye unhone kya bifurcation kiya ki one whatever taxes currently VAT mein jo lagte hai to that are considered as the SGST, state GST, aur jo center ke rahenge usko CGST. Simple hai, CGST aur SGST. Aur jiska factory samjho union territories mein hai, Daman, Silvasa, to udhar union territories ka U, so UGST. So teen type ke concept ho gaye, CGST, SGST aur UGST. Aur fourth hai ki aapka abhi tak kaisa tha, aap CST pay karte the. Yes, to CST mein aapko normal CST pay kar diya 2%, wo sa direct central government jata tha, central government uske basis pe baad mein allocate karta tha. तो वैसा ही सेम कॉन्सेप्ट उन्होंने आईजीएसटी का रखा है, उसमें इंटरस्टेट जीएसटी, तो उसको आईजीएसटी बोलेंगे. तो नाउ अभी समझो ट्रांजैक्शन हो रहा है विद इन द स्टेट में, आपके महाराष्ट्र में ही आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, आपने आपका प्रिंटिंग कार्टन बनाया और आपने आपके किसी भी इधर के लोकल वेंडर को सेल किया. तो अभी करंटली आप क्या करते थे कि अभी समझो एक्साइज में आते तो एक्साइज आपने ऐड किया और उसके ऊपर वैट चार्ज किया, तो वैसा ही सेम अभी आपको सीजीएसटी और एसजीएसटी चार्ज करने का है. आपको सीजीएसटी और एसजीएसटी क्लियर है. एग्जाम्पल कि समझो किसी का सेलिंग प्राइस 1000 रुपीज है, ए इज सेलिंग द प्रोडक्ट टू द बी. आपका प्रोडक्ट ए आपने प्रिंटिंग कार्टन बनाया है, वो आपने किसी आपके वेंडर को सेल किया है हु इज द बी, यू आर चार्जिंग 1000 रुपीज. सो आपको इसके ऊपर सीजीएसटी 9% कि समझो जो भी रेट है आपका, समझो प्रोडक्ट 12% पे आता है तो हाफ ऑफ यू टू चार्ज सीजीएसटी हाफ एंड बैलेंस एसजीएसटी हाफ, तो 6% सीजीएसटी एंड 6% एसजीएसटी. अगर आपका प्रोडक्ट 18% में आ रहा है तो आपको 9% सीजीएसटी 9% एसजीएसटी. क्लियर है? तो दैट वे यू विल चार्ज सीजीएसटी 90 रुपीज, एसजीएसटी 90 रुपीज. सो योर फाइनल प्राइस विल बी द 1180 रुपीज. सो यू आर टोटली पासिंग द क्रेडिट ऑफ 180 रुपीज टू बी. अपने बी के पास से 180 रुपीज आपने चार्ज कर दिए. अभी यही प्रोडक्ट बी जो है वो उसका पूरा समझो मटेरियल बनाया, उसने एच यू एल है तो एच यू एल को आपने समझो पैकिंग दिया है, उसने बाद में उसका जो भी प्रोडक्ट है अंदर डाला उसने और वो पूरा फाइनल प्रोडक्ट अल्टीमेटली कंज्यूमर को सेल कर रहा है. तो व्हाट विल द एच यू एल डू? एच यू एल उसका प्राइस समझो 2000 रुपये का प्रोडक्ट है, तो अगेन हिज प्रोडक्ट इज कमिंग अंडर 18%, तो वो सेम वे सी जी एस टी एस जी एस टी लगाएगा 9%, तो उसका टोटल प्राइस हो गया 2360 रुपीज. सो नाउ व्हाट अमाउंट ऑफ टैक्सेस ही हैज टू पे? ऑलरेडी जो आपके पास से परचेस किया है उसमें उसने 180 आपको दे दिया है, उसको टोटल लायबिलिटी 360 का है, तो 360 माइनस 180 करके वो बैलेंस 180 ही हैज टू पे टू द गवर्नमेंट. सो दिस इज द एंटायर मैकेनिज्म ऑफ द जीएसटी कि आप जो भी परचेस कर रहे हैं उसका आपको क्रेडिट लेने का है, आपका जितना वैल्यूएशन है उतना आपको गवर्नमेंट को पे करने का है, and total price will be borne by the ultimate consumer. Yes? Then intrastate supply. अभी आपने समझो किसी महाराष्ट्र में से आपने सेल किया है गुजरात में, आपका फैक्ट्री महाराष्ट्र में है और आपका वेंडर कोई भी जो समझो सेलो है वो आपका उधर पैकेजिंग आइटम ले रहा है, तो यू आर सप्लाइंग द मटेरियल टू दैम इंटरस्टेट. अब तक क्या करते हैं आप सीएसटी लगा के 2% लगा के आपने यू आर सप्लाइंग द प्रोडक्ट, तो सेम वे नाउ यू हैव टू चार्ज नॉर्मल आईजीएसटी, ओनली वन टैक्स आईजीएसटी. देर इज अ नथिंग लाइक दैट के आईजीएसटी एंड सीजीएसटी, आईजीएसटी और एसजीएसटी, इट इज नॉट लाइक दैट, ओनली एंड ओनली आईजीएसटी. टेक अ एग्जाम्पल, सेम आपने आपका प्रोडक्ट समझो कोई गुजरात की पार्टी को बेचा है, 1000 रुपीज का प्रोडक्ट है, यू आर चार्जिंग 18% आईजीएसटी, स्ट्रेट वन लाइनर आईजीएसटी यू टू चार्ज, तो 180 यू आर चार्जिंग, सो टोटल टैक्सेस पेड बाय यू 180. अगेन योर पर्सन हु इज परचेजिंग फ्रॉम यू ही इज सेलिंग द प्रोडक्ट एट 2000, सो यू विल चार्ज अगेन 18%, 360 एड किया उसने, टोटल सेल प्राइस इज 2360. जो उसने आप परचेज किया था उस टाइम पर जो उसका आईजीएसटी था, अभी जो पे करने का है उसको उसमें आईजीएसटी वो पे कर रहा है
dono adjust karke net amount he has to pay to the government. Simple. This is a basic concept kyunki ye kya hai ki this main if you understand to wo hisab se aapko billing kaise karne ka hai that you will come to know. आपको क्या प्रोडक्ट का क्या प्राइसिंग में कौन सा टैक्स लगाने का है दैट यू विल कम टू नो. अदरवाइज आपने कम गलती से ऐसा समझा रहेगा कि भाई IGST और CGST चार्ज करने का है तो क्या होगा कि आपका पूरा बिलिंग सिस्टम गलत हो जाएगा. बिलिंग सिस्टम गलत हो गया आपने गलत टैक्स चार्ज कर दिया तो आपको ही बाद में वो टैक्स भरने का डिमांड आ सकता है. यस सो आपको अंडरस्टैंड प्रॉपरली दैट व्हाट रेट ऑफ टैक्स एंड व्हाट टाइप ऑफ द टैक्स यू हैव टू चार्ज. सो सिंपल कि सेल ऑफ गुड्स विद इन द स्टेट तो SGST CGST आपको चार्ज करने का है. विद इन द यूनियन टेरिटरी है दमन और दमन में आप सेल कर रहे हैं सिलवासा और सिलवासा में ही सेल कर रहे हैं तो आपको UGST और CGST SGST की जगह पे UGST आ जाएगा. और उसके बाद अगर आप समझो कोई भी दो स्टेट के बीच में सेल कर रहे हैं और आप दमन से सिलवासा कर माल बेचते हैं सो बोथ आर डिफरेंट यूनियन टेरिटरी. दमन टू सिलवासा अगर माल जा रहा है तो देन टाइप एट दैट टाइम यू हैव टू चार्ज द IGST नॉट द UGST. हाँ वो इंट्रा टेरिटरी गिना जाएगा यूनियन टेरिटरी गिना जाएगा तो दैट टाइम यू हैव टू चार्ज द IGST. दिस इज द मेन थिंग. अगर आप इधर से मुंबई से भी अगर आप कोई दमन वाले को माल बेच रहे हैं तो दैट टाइम ऑल्सो यू हैव टू चार्ज द IGST नॉट द UGST. Now what is the mechanism procedure of the registration that we will understand. Already सबने खुद का vendor registration तो कर लिया रहेगा क्योंकि migration is already up to yesterday they were giving. आपने migrate कर लिया रहेगा वही सब सबको नया GST number मिल गया रहेगा. And one more most important thing that कि आपको भी आपके जितने भी सब vendors है उसका GST number आप ले लीजिए तो क्या होगा कि आपको last day में जब भी GST आएगा उस time पर आपको पूरा का पूरा उनका जो भी GST number रहेगा वो आपको उसका आपके डेटाबेस में पूरा अपलोड करने का है. तो आपके पास अभी से अगर उसका प्रोविजनल आईडी भी GST का रहेगा तो देन यू कैन एबल टू डू द फाइलिंग अ रिटर्न प्रॉपरली आफ्टर अगर 1 जुलाई को समझो GST आ जाता है तो आपका फर्स्ट रिटर्न इज ऑन द 10th of August. सो 10th of August आपके पास बहुत टाइम कम बचेगा तो बेटर है कि आप अभी से सबका GST नंबर प्रोविजनल आईडी जो भी है वो लेना चालू करिए. आपका भी जो है आपके भी जितने सप्लायर्स है जितने भी वेंडर्स है उनको भी दे दीजिए कि भाई मेरा GST प्रोविजनल आईडी ये है. उनको इन्फॉर्म कर दीजिए कि भाई मेरा आईडी है तू नोट करके रखो. और मोस्टली कैसा है कि रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपको प्रोविजनल मिला है वही कन्वर्ट होके फाइनल होने वाला है. उसमें खाली कंडीशन एक है कि आपके पास समझो कोई डॉक्यूमेंट मांगे गए वंस GST अप्लाई हो गया 1 जुलाई से तो उसके बाद ऑफिसर को लगा कि इसमें कुछ प्रॉपर डॉक्यूमेंट नहीं दिए तो आपके पास 6 महीने का टाइम रहेगा. 6 महीने में आपको डॉक्यूमेंट देने के है वो देने के बाद वो वेरीफाई करेंगे और आपको फाइनल अप्रूवल देगा कि भाई नाउ दिस इज योर GST सर्टिफिकेट. और अगर उनको कुछ इश्यू नहीं आता है तो दे विल ऑल्सो फाइनलाइज दैट एट देयर एंड कि ये ओके ये फाइनल है GST नंबर नाउ यू कैन यूज दिस एज अ फाइनल GST नंबर एंड यू कैन यूज दिस एज अ फाइनल GST सर्टिफिकेट. तो मोस्टली जो अगर प्रॉपर कंप्लायंस करने वाला है उसको तो यही नंबर फाइनल होने वाला है देयर इज नो इश्यू. तो बेटर है कि अभी से आप चालू कर दो सबको मेल शूट कर दो कि भाई मेरा ये GST नंबर है कीप इट इन योर डेटाबेस. जब भी GST आएगा तभी आपको आपके डेटा रिटर्न में अपलोड करना पड़ेगा डिटेल तो उस टाइम पे आप ये यूज करना. मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग अब तक बहुत सारे जन क्या है लेबर जॉब करते थे तो अब तक क्या था उनका टर्नओवर टोटल 10 लाख से ऊपर नहीं जाता था और मे बी दे आर गेटिंग द एनेक्सर्स फ्रॉम द देयर मैन्युफैक्चरर और एक्साइज यूनिट. सो उसके से वो लोग अब तक सर्विस टैक्स में रजिस्टर नहीं थे या वैट में रजिस्टर नहीं थे तो उनके लिए इनके लिए जाना जरूरी है कि 20 लाख का ही लिमिट दिया है. अगर आपका टोटल टर्नओवर 20 लाख से ऊपर जाता है तो आपको GST नंबर लेना ज़रूरी है. और उसमें मेन इंपॉर्टेंट थिंग ये भी है कि अगर आपका प्रोडक्ट एग्जम्प्ट भी है अभी करंटली बहुत सारे प्रोडक्ट जो एग्जम्प्ट में रखे हैं अगर तो भी आपका समझो सेल एग्जम्प्ट प्रोडक्ट का भी 20 लाख से ऊपर होता है तो भी आपको नंबर लेना ज़रूरी है. ये नया नंबर जो लेने का है वो आपको अभी समझो आप वैट में रजिस्टर नहीं हो सर्विस में रजिस्टर नहीं हो तो कोई इशू नहीं है. जैसे ही 1 जुलाई को चालू होगा स्टार्ट होगा आपका GST इम्प्लीमेंटेशन तो उस टाइम पे गवर्नमेंट विल स्टार्ट इशूइंग द न्यू नंबर्स तो उस टाइम पे आपको आपका GST का नया नंबर लेना पड़ेगा. इवन दो यू आर सप्लाइंग द 0 rated टैक्स नील रेट ऑफ टैक्स एग्जम्प्ट प्रोडक्ट तो भी आपको नंबर लेना ज़रूरी है.
हाँ जिसके पास ओल्ड नंबर नहीं है प्योर फ्रेश करने का है वो वंस जीएसटी एक्ट आ जाएगा फिर आपको उधर तब से वो लोग देना चालू करके नया नंबर अभी किसी को भी नया नंबर और ऑल्सो दे हैव प्रपोज के इंस्टेड ऑफ गिविंग आफ्टर द फर्स्ट जुलाई दे आर प्लानिंग टू गिव एडवांस पे 15 दिन के पहले उनको चालू करना था पहले इट वॉज दे हैव डिस्कस दे हैव टोल्ड बट अब तक उनका चालू नहीं हुआ है बट दे आर गोइंग टू स्टार्ट फ्रॉम द अगर फर्स्ट जुलाई को आ जाता है जीएसटी तो आपको उस टाइम से नया नंबर मिलना चालू हो जाएगा सो टैक्सेबल ऑल्सो आप यू आर एक्सपोर्टिंग द प्रोडक्ट तो भी आपको जीएसटी नंबर लेने का है ऐसा नहीं कि आपको एक्सपोर्ट कर रहे तो आपका भले आपको आउटपुट पे पेमेंट करने का नियत है जीएसटी लेकिन जो आपके इनपुट है जो आपने परचेज किया है उसके ऊपर आपको सब जीएसटी लगा रहेगा तो दैट यू कैन क्लेम एज अ रिफंड जो भी आपका एक्सपोर्ट किया रहेगा तो आप उसके ऊपर कोई भी जीएसटी पे करने का नहीं है तो आपका जो भी प्रोडक्ट परचेज किया रहेगा लोकल समझो आईजीएसटी पे किया है सीजीएसटी एसजीएसटी वॉट एवर नॉर्मली यू हैव पेड ऑल द टैक्सेस यू विल गेट एज अ रिफंड ऑन द एक्सपोर्ट्स लेकिन आपके पास नंबर होना जरूरी है और नॉर्थ ईस्ट स्टेट में 10 लाख का उन्होंने लिमिट रखा है कि उधर अगर आपका टर्नओवर हरिद्वार बद्दी उस बाजू एरिया में आपका अगर 10 लाख से ऊपर जाता है टर्नओवर तो देन यू हैव टू अप्लाई फॉर द जीएसटी रजिस्ट्रेशन सो नाउ व्हाट आर द कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ रजिस्ट्रेशन नॉन रजिस्ट्रेशन अगर आप रजिस्टर हो तो आपको यू आर ऑथोराइज टू टेक द जीएसटी अमाउंट फ्रॉम योर पार्टी एंड यू कैन टेक द क्रेडिट सिंपल अगर आप रजिस्टर नहीं हैं तो आपको जीएसटी चार्ज नहीं कर सकते आपके जो भी परचेजेस आपने किए हैं उसके ऊपर आपको क्रेडिट मिलेगा नहीं तो आपका वो एक्स्ट्रा कॉस्ट हो जाएगा वो अननेसेसरी कॉस्ट आपको पास ऑन करना पड़ेगा तो आपका प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ जाएगा तो यू आर नॉट एबल टू सेल द इन द मार्केट नाउ द थर्ड थिंग कैंसिलेशन ऑफ अ रजिस्ट्रेशन अगर आप रेगुलरली 6 मंथ तक अगर आप रिटर्न फाइल नहीं करते आगे के स्लाइड में अपन देखेंगे कि रिटर्न कैसे क्या फाइल करने का है हर महीने महीने 3 रिटर्न आपको फाइल करने के अगर आप वो फाइल नहीं करते कोई भी एक भी रिटर्न रह जाता है 6 मंथ के ऊपर तो आपका नंबर वो कैंसिल कर सकते हैं तो अभी आपको ये बहुत सीरियसली लेना पड़ेगा क्योंकि रिटर्न्स में तो ऐसा प्रोविजन दिया है कि आपका ऑलमोस्ट पूरा का पूरा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जो है वो जाने वाला है तो नाउ ईयर एंड में अपन जो सब करते थे कि भाई ईयर एंड में बैठे अकाउंटेंट सीए के साथ बैठ के पूरा प्रॉपर अकाउंट फाइनलाइज करते हैं और बाद में अपन फाइनल करके अपलोड करते रिटर्न्स तो वो नहीं चलेगा वैट में क्या था कि वैट में अभी आपने फाइनल रिटर्न भर दिया बाद में जब ऑडिट होगा उस टाइम पे वापस से रिवाइज करके फाइल करते थे लेकिन ऐसा जीएसटी में नहीं चलेगा आपको हर एक रिटर्न प्रॉपरली फाइल करने का है और अगर आपने फाइल नहीं कर पाए कंटिन्यूसली 6 महीने तक तो आपका नंबर भी कैंसिल हो सकता है नाउ जीएसटी रजिस्ट्रेशन अभी मेन इश्यू सबको वो रहेगा कि अभी मेरा एक यूनिट इधर है मेरा एक दूसरा यूनिट हरिद्वार में है एक यूनिट मेरा बद्दी में है मेरे को कितना नंबर लेने का है सेकंड है कि किसको ऐसा भी रहेगा मेरा मुंबई में ऑफिस है पसई में फैक्ट्री है तो मेरे को कितना नंबर लेना चाहिए यस तो उसमें सिंपल है कि अगर आप पर स्टेट आपको एक नंबर लेने का है पर स्टेट मतलब महाराष्ट्र में आपका कितने भी ऑफिस होने दो कितने भी यूनिट्स होने दो कितने भी फैक्ट्री होने दो लेकिन पर स्टेट यू विल गेट द वन नंबर आपके पास भले एक्साइज का भी नंबर है आपके पास वैट का नंबर है सर्विस टैक्स का नंबर है लेकिन आपका काम ओनली महाराष्ट्र में ही है आपका मैन्युफैक्चरिंग यूनिट आपका महाराष्ट्र में ही है तो यू विल गेट द ओनली वन नंबर आपका अगर समझो एक महाराष्ट्र में है एक गुजरात में है एक बद्दी में है तो आपका अलग अलग जगह पे जितने जगह पे अलग अलग स्टेट हो गए अलग अलग यूनिट यूनियन टेरिटरी हो गए तो आपको हर एक प्लेस का अलग अलग जीएसटी नंबर आएगा जीएसटी नंबर आपका हर एक वो हिसाब से आगे का कोडिंग अलग रहेगा वो स्टार्टिंग का दो डिजिट रहेगा वो आपका जो भी स्टेट में रजिस्टर आपने किया रहेगा वो उस हिसाब से आपको मिलेगा सेकेंड उन्होंने ये प्रोविज़न दिया है कि अगर आप भले एक ही स्टेट में हो एक आप जॉब वर्क का काम कर रहे हैं और एक आप प्योर सेलिंग का काम कर रहे हैं आपका दो वर्टिकल अलग अलग हो जाते हैं तो अगर आपको दोनों के लिए अलग अलग नंबर चाहिए तो वो भी मिलेगी जॉब वर्क के लिए लाइन ऑफ बिजनेस विल बी डिफरेंट सो फॉर दैट वर्टिकल यू कैन टेक द सेपरेट नंबर सो अगेन अगर सेपरेट नंबर लेते तो वापस आपको 37 रिटर्न्स और सब कंप्लायंस तो करना पड़ेगा और सेकेंड नंबर लेते तो उसका भी कंप्लायंस आपको करना पड़ेगा तो इट इज़ बेटर टू नॉट टू टेक टू नंबर्स बट दिस इज द प्रोविजन व्हाट अवेलेबल कि किसी किसी को लोग को ऐसा होता है कि भाई हमको पूरा बिजनेस अलग रखे क्योंकि प्रॉपर मैकेनिज्म प्रॉपर प्रॉफिट क्या हो रहा है दोनों का आइडेंटिफाई करने का है तो बहुत सारे लोग यूनिट्स अलग अलग रखते हैं तो वो केस में आप यू कैन टेक अप्लाई टू नंबर्स
GST even though you are in the one state only. Now simple example कि समझो आपका महाराष्ट्र में 6 फैक्ट्रीज है, सेल्स ऑफिस आपके अलग अलग 4 स्टेट्स में है और आप सेंट्रलाइज सर्विस टैक्स में रजिस्टर हो, तो आपके पास 6 एक्साइज के नंबर है क्योंकि आपके पास 6 यूनिट्स अलग अलग जगह पे है। एक्साइज में कैसा था कि हर एक यूनिट वाइज आपको एक्साइज नंबर लेना पड़ता है, तो आपके पास 6 एक्साइज के नंबर हो गए, 4 वैट के नंबर, आपके 4 अलग अलग स्टेट्स में आपके सेल्स ऑफिस है, तो आपके पास वो सेल्स ऑफिस के हिसाब से आपके पास अलग अलग वैट के नंबर रहेंगे और एक सर्विस टैक्स का नंबर, तो टोटल उसके पास 11 नंबर्स है, तो भी उसके सामने उसको भी करंटली जीएसटी में कितना लेना पड़ेगा। जीएसटी का बेसिक कॉन्सेप्ट यही है कि आपका कितने भी यूनिट्स होने दो, कितने भी फैक्ट्री होने दो, पर स्टेट वन नंबर, तो आपके टोटल 4 स्टेट में आपका काम हो रहा है, आपका सेल्स ऑफिस 4 स्टेट में अलग अलग है, तो आपको टोटल 4 स्टेट का 4 अलग अलग जीएसटी नंबर मिलेगा, वन स्टेट के लिए वन नंबर। नाउ देयर आर द डिफरेंट रेट्स ऑफ प्रोडक्ट, उन्होंने बताया वो अपन स्पेसिफिक टू अवर इंडस्ट्री आई विल शो दैट ऑल्सो कि कौन सा रेट के लिए क्या है। दिस इज द जनरल कि उनका अलग अलग रेट्स है कि 0, 5 to 12, 18% 28% अलग अलग रेट्स उन्होंने डिफाइन किए। यही बेसिक रेट से अब तक क्या होता कि वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट का अलग रेट होता था, आपने बिल्डर को सेल किया तो अलग होता है, तो बहुत सारे अलग अलग कन्फ्यूजिंग रेट्स थे, तो कौन से रेट चार्ज करने का। अभी उन्होंने बहुत स्ट्रीमलाइन कर दिया कि सिंपल ये 5 स्ट्रक्चर का रेट उन्होंने डिफाइन कर दिया है और इसमें से कोई रेट आपको अप्लाई होता रहेगा। नाउ दिस इज द मेन इंपॉर्टेंट थिंग ऑफ द जीएसटी। अब तक कैसा था कि आपने, अगर आप एक्साइज में रजिस्टर हो तो आपने मैन्युफैक्चरिंग किया, आपने गेट पास बना के आपने मटेरियल आपने आउटवर्ड किया, तो आपको उस टाइम पे जीएसटी आपको एक्साइज पे करना पड़ता था। वैट है, आपने सेल किया उस टाइम पे आप पे करते थे। सर्विस टैक्स है, उसमें खाली ऐसा था कि आपको एडवांस में कोई पैसा आता है, लेबर जॉब वाले जो भी है वो एडवांस में कोई पैसा उनको मिल जाता है तो उनको सर्विस टैक्स एडवांस में पे करना पड़ता था। अभी ये प्रोविज़न उन्होंने पूरा चेंज करके जीएसटी में देयर आर द 3 कंडीशंस, अगर इसमें से एक भी कंडीशन आपका हो जाता है ट्रिगर, तो यू हैव टू पे द जीएसटी उस मंथ में, आपका जीएसटी का लायबिलिटी आ जाएगा। तो फर्स्ट कंडीशन इज दैट कि आपको डेट ऑफ इश्यू ऑफ द इनवॉइस, आपने जिस दिन पे इश्यू किया इनवॉइस, आपने इनवॉइस रेज किया, तो वो मंथ में आपकी जीएसटी की लायबिलिटी बन जाती है। सेकेंड है, अगर आप समझो इनवॉइस बनाना भूल गए, आपने मटेरियल सप्लाई कर दिया, आप इनवॉइस बनाना भूल गए, तो इनवॉइस का टाइमलाइन उन्होंने दिया है कि अगर आपका गुड्स सप्लाई कर रहे हैं तो इमीडिएटली आपको कंपलसरी बनाना चाहिए। तो आप वो मंथ में अगर नहीं भी बनाते हैं तो भी जीएसटी डिपार्टमेंट में बोलेगा कि भाई आपका लायबिलिटी बन गया, आपको वही मंथ में जीएसटी पे करने का है। तो अगर आप भूल जाते हैं तो वो आपकी गलती रहेगी, आपकी लायबिलिटी तब से चालू हो गई है। जैसे ही मटेरियल जाता है वैसा ही आपको इनवॉइस रेज करना ज़रूरी है। और थर्ड है मोस्ट इम्पॉर्टेंट एंड न्यू कॉन्सेप्ट कि अभी आपको एडवांस में अगर पैसा आता है और वही महीने में अगर आप मटेरियल डिलीवर नहीं करते हैं, आपको 29th को एडवांस आया है और 30th आपके पास एक ही दिन है, आप मटेरियल सप्लाई नहीं कर पाते हैं, तो आपको वो एडवांस के ऊपर भी जीएसटी पे करना पड़ेगा। तो अभी आपके पूरे बुक्स ऑफ अकाउंट में आपको वो देखना पड़ेगा कि भाई मेरा कोई भी एडवांस में कोई पैसा नहीं आया ना किसी का। अगर आपका एडवांस में धंधा है तो उससे बड़ा कोई अच्छा काम नहीं है किसी के लिए, क्योंकि एडवांस में पैसा देता है वो लोग को एकदम ईजी है कि भाई मटेरियल सब टाइम पर डिलीवरी सब हो जाएगा, लेकिन बहुत जन का कम होगा कि जिसको एडवांस में मिलता है। बट अभी से आपको वही देखना पड़ेगा कि अगर एडवांस में आपने 1-2 लाख रुपया लिया है एज अ डिपॉजिट, इसमें मेन प्रॉब्लम क्या है कि डिपॉजिट और एडवांस, आपने बहुत जन को डिपॉजिट दिया रहेगा कि आपने समझो आपका कार्टून लेने का है तो कार्टून लेने के लिए आपने उसको बोला रहेगा कि भाई मेरा ये वो लोग आपके पास डिपॉजिट लेके रखते हैं, तो वो डिपॉजिट अगर है तो यू हैव टू मेक द सेपरेट एग्रीमेंट फॉर दैट कि भाई ये मैं आपको डिपॉजिट दे रहा हूँ, दिस इज नॉट द एडवांस। तो आपको उसके बुक्स ऑफ अकाउंट में, या अगर आपने डिपॉजिट किसी का लिया है तो आपके बुक्स ऑफ अकाउंट में आपको वो डिफाइन करना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा कि भाई ये मेरा डिपॉजिट है, मेरा एडवांस नहीं है। क्योंकि अगर आपका वंस एडवांस ट्रीट हो गया, एडवांस माना जाएगा, तो आपको जीएसटी पे करना पड़ेगा। तो वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको जीएसटी पे अगर नहीं करना हो तो आपको उसके लिए प्रॉपर एक 1-pager का डॉक्यूमेंट बना दीजिए कि भाई उसको बोल दीजिए कि दिस इज माई एडवांस, नॉट अ एडवांस, दिस इज जस्ट अ डिपॉजिट एंड दिस विल आई विल रिफंड बैक टू यू वंस एंटायर ऑल द थिंग्स विल सेटल और वंस द आई
close the my supply to you, और जो भी आपका business condition, जो भी business transaction का nature है, वो हिसाब से आप नक्की करके आपको वो हिसाब से deal बनाना पड़ेगा, paper बनाना पड़ेगा. Otherwise, आपका वो भी advance के ऊपर, वो भी deposit के ऊपर भी आपको GST pay करना आ सकता है. Yes? हाँ. तो आपका वो advance पे भी आपको GST pay करना आ सकता है. और मेन थिंग क्या है कि अगर आपको एडवांस मिलता है ना, तो उसका भी अलग से भी रिसिप्ट वाउचर बनाना पड़ेगा आपको. अब तक क्या था कि आपको एडवांस आ गया, आपने बुक्स में डाल दिया, ओके खत्म. अगर आप उसी मंथ में अगर मटेरियल सप्लाई नहीं करते हैं, तो आपको एक अलग से एडवांस का वाउचर उसको पार्टी को देना पड़ेगा. वो एडवांस वाउचर का डिटेल भी आपको आपके रिटर्न में डालना पड़ेगा, और उसका जो भी GST है वो सामने वाला इमीडिएटली नहीं ले पाएगा. आपको तो वही महीने में आप भर देंगे GST, बराबर है, क्योंकि आपको एडवांस में GST पे करने का है. Getting? GST will be only on the advance amount. Yes, only on the advance amount. कि आप 1 लाख का टोटल आपका ऑर्डर 10 लाख का है, आपने 1 लाख का ही मटेरियल, समझो आपको 1 लाख का ही एडवांस आ रहा है, तो आपको 1 लाख के ऊपर ही पे करने का है. ऐसा नहीं कि 10 लाख के ऊपर टोटल के ऊपर आप पे करेंगे. ओनली 1 लाख के ऊपर आप पे करेंगे, वो अमाउंट आपके रिटर्न में आप रिफ्लेक्ट करेंगे और आप वो पे कर देंगे. लेकिन जो सामने वाला है, he will not immediately take the credit of that. क्योंकि GST क्या बोलता है कि अगर आपको क्रेडिट लेने का है, तो आपके पास मटेरियल और सर्विसेज यू मस्ट हैव रिसीव्ड, वो आ जाता है, उसके बाद में ही आपको यू कैन टेक द क्रेडिट. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपका पूरा बुक्स ऑफ अकाउंट में भी सब, ये मे बी टैली वाले सब कुछ, अगर टैली यूज कर रहे हैं तो इट इज अ वेरी इजी मे बी, वी वो लोग सब ये सब इनकॉर्पोरेट करने वाले उनके. The GST, then what I need to upload, and then what credit the other party takes. See, in the GST, what will happen? आपका जितना भी डिटेल है, सब सेल का, इनवॉइस का, एडवांस वाउचर जितने भी बना है, that everything you have to upload. You have to everything, you have to line by line you have to mention. कि भाई मेरा इतना एडवांस वाउचर है, ये नंबर है उसका, इसका पार्टी का ये GST नंबर है, मेरा ये उसका डिस्क्रिप्शन है, इसका अमाउंट इतना मेरे को एडवांस आया है, उसका GST liability इतना, जो भी रेट है आपका 12% वाला प्रोडक्ट है, 18% वाला प्रोडक्ट है, वो हिसाब से आपको डिफाइन करना पड़ेगा. वो आपको डालने का है, वो हिसाब से पोर्टल आपको दिखाएगा कि नाउ यू हैव टू पे दिस मच, सो यू आर गोइंग टू पे. सामने आपने GST वाले का नंबर डाला है, जिसको आपने एडवांस आपके पास मिला है, तो वो उसी टाइम पे वो क्रेडिट नहीं ले सकता है. व्हेन ही कैन टेक द क्रेडिट, ही विल गेट टेक, ही विल इन हिज पोर्टल इट विल शो कि भाई आपका ये आपने जो एडवांस पे किया उस पे सामने वाले वेंडर ने GST पे किया है, लेकिन ही कैन नॉट टेक द क्रेडिट इमीडिएटली. अगर उसको मटेरियल नहीं मिला है, तो ही कैन नॉट टेक द क्रेडिट. वंस द मटेरियल इज रिसीव्ड इन नेक्स्ट मंथ और लेटर ऑन, कितने भी महीने के बाद मिलने दो उसको, उसको कोई टाइमलाइन नहीं है, लेकिन जब भी मिलता है, जो मंथ में मिलता है, दैट टाइम ओनली ही कैन टेक द क्रेडिट. जो मंथ में मिलेगा वो उसी टाइम में ले सकता है वो. बट इज इट नेसेसरी टू शो इन द इनवॉइस ऑल्सो दैट एडवांस इज रिसीव्ड ऑन सो ऑन सो डेट? सी अगेन, इन द रिटर्न में क्या होगा कि रिटर्न में आपको वापस जो भी आपने समझो बाद में इनवॉइस आप रेस करते गए, आप नेक्स्ट मंथ आपने मटेरियल सप्लाई किया, तो आपको रिटर्न में हर एक सामने कोरिलेट करके देना पड़ेगा कि मेरा ये एडवांस वाउचर था, उसके सामने मैंने ये इनवॉइस रेस किया है. दैट डिटेल ऑल्सो यू हैव टू गिव इन द योर रिटर्न्स. सो आपको पूरा का पूरा रिटर्न में भी रिफ्लेक्ट होगा कि भाई मेरा इतना एडवांस आया था, उसके सामने मेरा ये इनवॉइस है, तो यू हैव टू कोरिलेट ईच एंड एवरी इनवॉइस, और वो हिसाब से आपको पूरा क्लोज करना पड़ेगा. आपका जितना भी 5 लाख का समझो एडवांस आया है, 10 लाख का मटेरियल आपको सप्लाई करने का है, तो फर्स्ट 5 लाख तक आपको दिखाना पड़ेगा मेरा ये इनवॉइस नंबर है, और तब तक आप 5 लाख होता है, बाद में वो पूरा उसके GST के पोर्टल में बाद में वो क्लोज करेंगे वो लोग, और वो हिसाब से बाद में बाकी का जितना भी बिल बनता है 5 लाख का, उसका आप दिखाओगे कि भाई ये 5 लाख का मेरे को नॉर्मल ड्यू डेट के हिसाब से GST पे करने का है. यस, कि हम लोग आज तक सर्विस टैक्स में इफ वी रिसीव एनी एडवांस, तो हम लोग वो ऐसा अज्यूम करते थे कि उसमें सर्विस टैक्स कंपोनेंट भी है, तो उसको हम लोग को वैसा ट्रीट करना पड़ेगा कि अलग से हम लोग को, फॉर एग्जांपल 1 लाख रुपया मिला, yes. तो उसके ऊपर 18% पेमेंट करना पड़ेगा. सेम वे ही आपका होगा. फ्रेंड्स, आई नो दैट बहुत सारे क्वेश्चन रहेंगे ईच एंड एवरी स्लाइड के ऊपर, ईच एंड एवरी यू नो एस्पेक्ट के ऊपर, बट आई रिक्वेस्ट उनको कंप्लीट कर लेने दीजिए. प्लीज़ नोट डाउन योर क्वेश्चन, देर इज ऑलमोस्ट 45 मिनट टू 1 आवर क्वेश्चन आंसर, एंड वॉट एवर क्वेश्चन यू हैव, आई थिंक 99% ऑफ क्वेश्चन आर ऑलरेडी आंसर्ड इन दिस पर्टिकुलर हैंडबुक विच इज़ प्रोवाइडेड. लेट हिम कंप्लीट
So you will also get a complete idea. But there, kya hoga? One person or two person asking, there are another 200 people are eager to listen to the presentation. So please allow him to complete seamlessly. Thanks. Okay. Yes. So अभी GST लाइट कभी pay करने का that is a simple. आपको सब idea आएगा कि आपका advance आता है तो आपको ध्यान रखना है advance पे आपको GST pay करने का आएगा. This is the small scheme they have given for the small suppliers. Currently, just last week, में उन्होंने limit बढ़ा दिया है compositions dealer. Maybe not applicable to many of us, but still, if you are a small manufacturer, not having a more than 75 lakhs of turnover, so this is the scheme applicable to you. 75 lakhs तक अगर आपका turnover नहीं जा रहा है ऊपर पूरे साल में, आप जॉब वर्क कर रहे हैं आपका 75 लाख से ऊपर टोटल नहीं है आपका 20 लाख से ऊपर लेकिन 75 लाख से ऊपर नहीं है तो यू आर स्टिल रजिस्टर बट स्टिल यू हैव नॉट टू कंप्लाई ऑल द प्रोसीजर्स सो व्हाट आर द फॉर्मेलिटीज दे हैव टू डू फर्स्ट कंडीशन इज दैट देयर शुड बी अ 75 लाख तक का उनका लिमिट होना चाहिए करेक्ट 75 लाख के अंदर अगर प्रीसीडिंग ईयर में उनका टर्नओवर नहीं है ऊपर तो दे कैन अप्लाई फॉर द कंपोजिशन स्कीम ये कंपोजिशन स्कीम भी कैसा है कि जैसे ही जीएसटी आएगा उसके बाद आपको एप्लीकेशन देने का डिपार्टमेंट को कि आई वॉन्ट टू अप्लाई फॉर द दिस कंपोजिशन स्कीम सो बेस्ड ऑन दैट दे विल अमेंड देयर डेटा बेस एंड गिव यू द सेपरेट रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट के आप यू आर लायबल एलिजिबल टू रजिस्टर अंडर द कंपोजिशन स्कीम वंस यू आर रजिस्टर्ड एज अ कंपोजिशन डीलर तो वॉट एवर परचेजेज यू हैव मेड लेट्स टेक एग्जाम्पल आपने पैकेजिंग आइटम जो भी परचेज किया है पेपर प्रोडक्ट आपने परचेज किया उसके ऊपर 12% आपने जीएसटी पे किया है सो दैट विल बी योर कॉस्ट And whenever you supply the material, so that time you have to charge, if you are the manufacturer, so you have to charge the 1% CGST and 1% SGST, so 2% you have to charge. But that cannot be shown separately in your invoice. Aap aapke supplier ke paas se wo 2% charge amount you cannot take. Aapke invoice mein jo bhi aayega, wo inclusive of GST aapko dikhana padega, to wo aapka again 2% will be cost.